दोस्तों हमारी दुनिया बहुत से अलग अलग एनिमल्स, बर्ड्स, प्लांट्स, ट्रीज, रिवर्स, माउंटेन्स, नेचुरल ब्यूटी से भरी हुई है। सभी को अपनी अपनी कुछ खास स्पेशलिटी और सुंदरता मिली है। दोस्तों हमारी जानकारी में जो बर्ड्स हैं वो बहुत ही सुंदर होते हैं। उनका लुक, उनका शांत नेचर, ये सब हमें पता है, इसलिए ये बर्ड्स हमें बहुत अच्छे लगते हैं। लेकिन दोस्तों आपको पता है क्या, हमारी दुनिया में कुछ ऐसे बर्ड्स हैं जो काफी डेंजरस होते हैं। दिखने में तो ठीक ठाक होते हैं पर दूसरों को काफी नुकसान पहुंचाने वाले और एंग्री बर्ड्स रहते हैं जो शायद आपको नहीं पता होगा। इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही डेंजरस बर्ड्स के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर 1 पर बात करते हैं दोस्तों ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच दुनिया का सबसे बड़ा बर्ड है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रिच भी बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। ये अपने ताकतवर पंजों से किसी की भी जान ले सकता है। ऐसा माना जाता है कि वैसे तो ये किसी से नहीं उलझता, पर बात जब उसके एरिया में घुसपैठ की होती है तब ये किसी को भी नहीं छोड़ता है और अपने खतरनाक पंजों से मर मर कर किसी की भी जान ले सकता है, फिर चाहे वो एनिमल कोई शेर ही क्यों ना हो। सरप्राइज वाली बात तो ये है कि 150 किलोग्राम वेट होने के बाद भी 72 किलोमीटर की स्पीड से भागता है और इस स्पीड में अगर किसी के ऊपर इसके पंजे लगे तो तुरंत ही उसकी डेथ हो जाती है। अगर कोई इंसान भी इसको छेड़े तो भी ये उसकी जान ले सकता है। नंबर 2 पर बात करते हैं पीटोहुई। पीटोहुई बर्ड के अलग अलग कलर्स को देखकर आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि ये बहुत डेंजरस बर्ड है, लेकिन इस बर्ड का एक खतरनाक रूप भी है और इसके खतरनाक होने का कारण ये है कि ये जहरीला है। पीटोहुई बर्ड बहुत जहरीला होता है, इसलिए लोग और बाकी बर्ड्स इससे बचकर ही रहते हैं, क्योंकि इसके पंखों में पॉइजन डार्क फ्रॉग की तरह ही न्यूरोटॉक्सिन एल्कोलाइड्स होते हैं जो हम इंसानों को नुकसान पहुंचा सकते हैं और गलती से भी इसका पॉइजन अगर हम इंसानों की बॉडी में चला जाए तब हमें लकवा मार सकता है और साथ में हम मर भी सकते हैं। लेकिन ये बर्ड पॉइजन अपनी बॉडी से तैयार नहीं करता, बल्कि उनकी बॉडी में ये पॉइजन एक जहरीले बाइटल को खाने से आ जाता है। नंबर 3 पर बात करते हैं दोस्तों द क्राउन्ड ईगल। आप सभी ने अफ्रीका के सहारा में रहने वाला क्राउन्ड ईगल के बारे में सुना होगा, तो आपको ये भी पता होगा कि इसे आसमान का लेपर्ड भी माना जाता है, क्योंकि इसकी शिकार करने की टेक्निक बहुत ही शानदार है। ये हर टाइप के एनिमल का शिकार कर लेता है, चाहे जितना भी छोटा हो या एक भेड़िए जितना बड़ा भी। इसकी नजरों से कोई नहीं बच पाता। आप सभी को जानकर हैरानी होगी कि एक बार ये एक गार्डन में घुसकर वहां सोए हुए बच्चे तक को उठा ले गया था और अगले दिन सुबह उस बच्चे की हड्डियां इसके घोंसले से मिली थी। इस बात से पता चलता है कि ये कितना ज्यादा खतरनाक है। इतना ही नहीं, प्राचीन इंसानों के सबसे पहले मिले कंकालों में एक बच्चे की खोपड़ी पर भी इस ईगल के हमले के निशान मिले थे। इस बात से समझ आता है कि आजकल ही नहीं बल्कि कई सालों से ये इंसानों के बच्चों पर हमला कर रहा है। नंबर 4 पर आते हैं म्यूट स्वान्स।
दोस्तों, जब दुनिया के सबसे सुंदर बर्ड की बात होती है तो उनमें म्यूट स्वान का भी नाम आता है, क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल दिखने वाला बर्ड है। अगर आपको लगता है कि इसकी सुंदरता और इसे नजदीक से निहारने के लिए आप इसके करीब जा सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसके करीब जाना कभी कभी खतरनाक भी हो सकता है, क्योंकि अपने नेस्टिंग समय में ये बहुत ही ज्यादा एंग्री हो जाते हैं और अपने एरिया में किसी की भी घुसपैठ बर्दाश्त नहीं करते हैं, फिर चाहे वो इंसान हो या कोई एनिमल। 2012 में शिकागो में पानी के अंदर नहाने वाले एक 36 साल के युवक की म्यूट स्वैन्स द्वारा हत्या कर दी गई थी, क्योंकि वो इनके एरिया में घुस रहा था। नंबर 5 पर बात करते हैं ग्रेट हॉर्न्ड आउल। हर नस्ल के आउल अपने बच्चों की सुरक्षा के बारे में बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं और इंसानों के साथ साथ हर चीज पर हमला करना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब बात ग्रेट हॉर्न्ड आउल्स की होती है तो उन्हें दुनिया के सबसे खतरनाक नस्ल का आउल माना जाता है, क्योंकि वो बड़े से बड़े शिकार को भी उठा के ले जाते हैं। वैसे तो अमेरिका में रहने वाले इन आउल्स का खाना छोटे रोडेंट्स और छोटे बर्ड्स ही होते हैं और इनकी 500 पाउंड स्क्वायर इंच की क्लैशिंग फोर्स इन्हें बहुत ही ज्यादा खतरनाक बना देती है, क्योंकि इसकी ताकत एक डॉग की बाइट की तरह होती है, जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर 6 पर बात करते हैं पेरेग्रीन फाल्कन। अगर आपको लगता है कि ईगल ही इस दुनिया का सबसे बड़ा शिकारी बर्ड है, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी तक आपको पेरेग्रीन फाल्कन के बारे में पता नहीं है, जो कि ये आसमान का सबसे खतरनाक शिकारी है। आर्कटिक में रहने वाले सभी छोटे बर्ड्स, चूहे, रेप्टाइल्स हर वक्त अपनी निगाहें आसमान की तरफ लगाए रहते हैं, क्योंकि पेरेग्रीन फाल्कन किसी भी वक्त उनका शिकार कर लेता है। ये उड़ने और शिकार करने में इतने एक्सपर्ट होते हैं कि कोई भी इसे शिकार करते देख इसका फैन हो जाएगा। ये करीब 386 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ता है, जो कि किसी भी तेज एनिमल को जगह से हिलने का मौका तक नहीं देता, क्योंकि ये पल भर में ही उनका शिकार कर लेते हैं। लेकिन अभी तक इंसानों पर इसके हमले की कोई खबर सामने नहीं आई है। दोस्तों, ये थी आज की स्पेशल जानकारियां। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।